अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन चेलिडोनियम है। आज मैं आपको चेलिडोनियम के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी कि एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी को क्लिनिकली हमने किस तरह याद करना है और किस तरह इस्तेमाल करना है। अगर मैं चाहूँ तो सिर्फ 2 लफ्ज़ों में या 2 जुमलों में चेलिडोनियम को बयान कर सकती हूँ कि चेलिडोनियम जो है वो एक मेजर लिवर रेमेडी है। अब जिगर के हज़ारों में फंक्शंस हैं। अगर जिगर के फंक्शन डिस्टर्ब होते हैं, उनमें डिसऑर्डर पैदा होता है, जिगर की कोई भी तकलीफ़ हमारे सामने आती है, जैसे कि जिगर का कैंसर है, जिगर का फेल होना है, जिगर का सिरोसिस है, जिगर की इन्फ्लेमेशन है, हेपेटाइटिस की तमाम इकसाम हैं, जिगर से रिलेटेड गॉल ब्लैडर की ख़राबियां हैं, जिगर से रिलेटेड हमारे मैदे की ख़राबियां हैं, जिगर का डिटॉक्सिफाई होना, यानी उसमें अगर जहर कोई फैल गया है या जहरीला मवाद आ गया है तो जिगर को डिटॉक्सिफाई करना, उसमें से जहर को दूर करना। तो जिगर के जितने भी इमराज़ हैं, इसको अगर हम एक जुमले में समोएं और हम ये कहें कि चेलिडोनियम जिगर की एक मेजर रेमेडी है तो ये चेलिडोनियम है। चेलिडोनियम को याद करने के लिए एक लफ्ज़ याद करने की ज़रूरत है और वो है चेलिडोनियम इज़ इक्वल टू लिवर। मैं ये नहीं कह रही कि चेलिडोनियम सिर्फ लिवर के ऊपर काम करती है। मैं आपको बता रही हूँ कि क्लिनिकली अगर हमने चेलिडोनियम को अपने जहन में बिठाना है और हमने चेलिडोनियम के यूजेस देखने हैं तो फिर हमें जिस लफ्ज़ को याद करने की ज़रूरत है वो है अ मेजर रेमेडी फॉर लिवर। जिगर की एक बेहतरीन दवा जो है वो चेलिडोनियम है। कुछ इसके करैक्टरिस्टिक्स हैं और कुछ इसके ऑर्गन्स हैं जिनके ऊपर ये ख़ास तौर पर काम करती है। तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको तफसील से बयान करती हूँ कि किन ऑर्गन्स के ऊपर और किन बुनियादों पर हम चेलिडोनियम को इस्तेमाल करते हैं। तो चेलिडोनियम के लिए सबसे पहली जो बात याद रखनी है आपने वो ये कि चेलिडोनियम एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। जब पॉलीक्रेस्ट का लफ्ज़ आता है तो इसका मतलब होता है कि आपके सर से लेकर आपके पैर तक जितनी भी ख़राबियाँ आती हैं, जितने भी इमराज़ आते हैं, वो दवा जो है उनको कवर करती है। तो चेलिडोनियम एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। चेलिडोनियम राइट साइडेड रेमेडी है। राइट साइडेड रेमेडी का मतलब मैं पहले भी बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ, मैं फिर से बता दूँ कि आपकी बॉडी के राइट साइड वाले जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके ऊपर अगर कोई भी दवा ख़ास असर रखती हो, ख़ास अमल करती हो तो उसको राइट साइडेड मेडिसिन कहते हैं। तो चेलिडोनियम जो है वो राइट साइडेड रेमेडी है। आपके सर से लेकर आपके पैर तक जितने भी ऑर्गन्स आते हैं, आपका सर आ जाता है, आपकी आँख आ जाती है, आपका नॉस्ट्रिल है, फिर आपका राइट जॉ आ जाता है, फिर आपका राइट कंधा आ जाता है, उसमें बाजू शामिल हो जाता है, आपके राइट साइड वाला जो लंग है वो उसमें शामिल हो जाता है, राइट साइडेड एब्डोमेन है, लिवर राइट साइडेड लोकेटेड है वो उसमें आ जाता है, किडनी आ जाती है, ओवरी आ जाती है, आपके टेस्टिकल्स आ जाते हैं, शटिका की प्रॉब्लम आ जाती है। जितनी भी राइट साइडेड प्रॉब्लम्स आएंगी वो सारी की सारी चेलिडोनियम के दायरे में आती हैं। तो चेलिडोनियम के हवाले से जो आपने तीसरी बात याद रखनी है, एक तो चेलिडोनियम पॉलीक्रेस्ट है, दूसरी मेजर लिवर रेमेडी और तीसरी राइट साइडेड मेडिसिन है। चेलिडोनियम जो है लाइकोपोडियम की मददगार भी है और इत्तेहादी भी है। अब चेलिडोनियम के हवाले से आप लाइको से इसका रिलेशन देख लीजिए कि आपके पास अगर क्लिनिक में कोई पेशेंट आता है और जो पेशेंट है उसके तमाम सिम्टम्स जो हैं वो लाइको की तरफ इंडिकेट करते हैं और आप लाइको की सिलेक्शन करते हैं, लाइको काम नहीं करती, पेशेंट को रिलीफ नहीं मिलता है, तो जो दवा इस्तेमाल होगी वो चेलिडोनियम होगी। तो चेलिडोनियम जो है वो लाइको की बेहतरीन इत्तेहादी है, एक दूसरे की मददगार दवाएं हैं। और आप देख लीजिए कि लाइकोपोडियम जो है वो पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है और इसका जो ख़ास असर है वो हमारे राइट साइड के ऊपर है। बिल्कुल इसी तरह चेलिडोनियम जो है राइट साइडेड रेमेडी है और चेलिडोनियम जो है पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है।
फिर चेलिडोनियम जो है एक बेहतरीन डिटॉक्सीफायर के तौर पर काम करती है। आपके ब्लड में डिटॉक्सिफिकेशन हुई है, आपके जिगर में, आपके गॉल ब्लैडर में, ये वहाँ पर पैदा होने वाले जहरीले मादों को निकाल कर, खून को साफ़ कर कर ऑर्गन के फंक्शन को बेहतर करती है और आपको तंदुरुस्ती देती है। लिहाजा चेलिडोनियम जो है एक बेहतरीन डिटॉक्सिफिकेशन के तौर पर काम करती है। और इसके मुकाबले में जो हमारी दूसरी दवाई आती है जो हमारे जिगर के ऊपर, हमारे गॉल ब्लैडर और हमारे ब्लड के ऊपर काम करती है, वो बर्बरस है, बर्बरस वल्गैरस है, फिर चिनोनेंथस है। ये तीन वो दवाइयाँ हैं जो हमारे गॉल ब्लैडर के ऊपर, हमारे लिवर पे, हमारे ब्लड पर और हमारी स्प्लीन के ऊपर काम करती हैं और वहाँ से जो जहरीला मवाद है, जो जहरीले मादे हैं, उनको जिस्म से बाहर निकालती हैं और पेशेंट को शफा याब करती हैं। यहाँ मैं ऐड कर दूँ कि वो लोग जो कीमोथेरेपी करवाते हैं, जो कैंसर के पेशेंट हैं, तो अगर आपकी फैमिली में, आपके पेशेंट में कोई भी ऐसा है जिसको कैंसर है और वो कीमोथेरेपी करवा रहा है और किसी न किसी तरह आपसे रिलेटेड है या आपके पास इलाज के लिए आ रहा है, तो जब भी वो कीमोथेरेपी करवाए तो आपने चेलिडोनियम को, चिनोनेंथस को, बर्बरस वल्गैरस को आपने याद रखना है कि ये हमारी वो अद्वियात हैं जो ब्लड को डिटॉक्सीफाई करती हैं और जो कीमोथेरेपी के ज़हरीले अज्जा हमारे खून में शामिल हो जाते हैं, हमारे ऑर्गन को नुकसान पहुंचाते हैं। ये अद्वियात जो हैं उनको बाहर निकालती हैं और पेशेंट को उसकी तकलीफ़ में, पेशेंट के ऑर्गन्स में रिलीफ़ देती हैं और पेशेंट जो है अपने आप को बेहतर महसूस करता है। तो चेलिडोनियम को जिस तरह मैंने आपको कहा, मैं आगे इसको थोड़ी सी तफसील बयान करती हूँ आपको। बाकी चेलिडोनियम यही है कि एक बेहतरीन लिवर रेमेडी है, राइट साइडेड मेडिसिन है, पॉलीक्रस्ट है, डिटॉक्सीफाई के तौर पर हमारे ऑर्गन को डिटॉक्सीफाई करती है और जो है ये लाइकोपोडियम की मददगार है। फिर चेलिडोनियम जो है इसका जो टेम्परामेंट है वो बिलियस टेम्परामेंट है। बिलियस टेम्परामेंट कहते हैं ऐसे अफराद जो सुफरावी मिजाज होते हैं, वो लोग जो जिगर की ख़राबियों में मुब्तला रहते हैं और जिनके अंदर बाइल की सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होती है, वो सुफरावी मिजाज कहलाते हैं। मेंटली ये लोग चिड़चिड़े होते हैं और बद तहज़ीब किस्म के लोग होते हैं। टेम्परामेंट पर मेरा ऑलरेडी एक लेक्चर मौजूद है, आप चाहें तो तफसील में वहाँ से भी सुन सकते हैं। तो जो चेलिडोनियम के पेशेंट है ये सुफरावी मिजाज के होते हैं। इनके अंदर सुफरावी सर दर्द पाया जाता है, सुफरावी कै पाई जाती है, सुफरावी नमूनिया पाया जाता है। प्रेग्नेंट वूमेन जो है वो सुफरावी डिसऑर्डर यानी बिलियस डिसऑर्डर की वजह से जिन भी इमराज का शिकार होती है वो चेलिडोनियम के दायरे में आती हैं। यानी आप ये कह लीजिए कि बदहज़मी का अगर वो शिकार हो रही है या वो यरकान का शिकार हो रही है या उसका मैदा ख़राब हो रहा है और नौज़िया हो रहा है, उसको मतली हो रही है, कै हो रही है, और ये सब सुफरावी हैं, तो चेलिडोनियम को आपने नहीं भूलना है। चेलिडोनियम का एक और जो मेन करैक्टरिस्टिक है वो ये है कि चेलिडोनियम में राइट साइड जो हमारी स्कैपुला है, इसके निचले हिस्से में त्रिकोणीय हिस्सा जहाँ पे बनता है, वहाँ पर शदीद तेज़ किस्म के दर्द होते हैं और ये दर्द आलमोस्ट मुस्तकिल होते हैं और ये दर्द किसी भी मर्ज़ के साथ पाया जा रहा है, किसी भी मर्ज़ के साथ पाया जा रहा है, तो हमारी जो दवा होगी वो चेलिडोनियम होगी। चेलिडोनियम यरकान की बेहतरीन दवाइयों में से एक दवा है। ज़ाहिर है जब जिगर के ऊपर इसका ख़ास असर है तो यरकान या हेपेटाइटिस इसमें लाजमी तौर पर आएंगे। तो जहाँ यरकान में आपने नाइट्रोफॉस को इस्तेमाल करना है, वहाँ आपने चेलिडोनियम को भी लाजमी तौर पर इस्तेमाल करना है। फिर जिस तरह मैंने आपको कहा कि ये हेपेटाइटिस की दवा है, ये नौज़ायदा बच्चों में होने वाले यरकान की दवा है, ये नमूनिया की दवा है। हमारे अगर राइट साइड का लंग किसी तरह इन्वॉल्व हो रहा है, उसकी बेस इन्वॉल्व हो रही है, तो चेलिडोनियम उसकी दवा है। इसके पेशेंट का एक खासा ये है कि जब ये अपनी खांसी की शिकायत करता है तो वो कहता है कि मुझको यूँ महसूस होता है कि जैसे मेरी हवा की नालियों में, मेरे जो एयर पैसेजेस हैं उनमें मट्टी भरी हुई है। और ये एहसास जो है चेलिडोनियम का करैक्टरिस्टिक है। याद रखिए, मैंने पहले भी आपको कई दफ़ा कहा है कि जब पेशेंट आकर कहे कि मुझे यूँ महसूस होता है,
एज़ इफ़ का लफ्ज़ जिस भी सिम्टम्स के साथ आ जाए कि मुझे यूँ महसूस होता है, तो वो उस दवा का करैक्टरिस्टिक बन जाता है। तो ये जो डस्ट का एहसास है एयर पैसेजेस में, ये चेलिडोनियम का करैक्टरिस्टिक है। इसके अलावा चेलिडोनियम जो है, आप इसके टोटलिटी ऑफ सिम्टम की बुनियाद पर इसको आप कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आप इसको हेपेटाइटिस में, जिस तरह मैंने कहा, इस्तेमाल कर सकते हैं, हाइड्रोसील में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसको नमूनिया में इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ास तौर पर राइट साइडेड जो नमूनिया आता है, फिर शटिका पेन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, मॉर्निंग सिकनेस में इसका इस्तेमाल होता है, हाइपोग्लाइसीमिया में इसका इस्तेमाल होता है। तो चेलिडोनियम जो है अपने करैक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर कहीं पर भी इस्तेमाल की जा सकती है। लेकिन क्लिनिकली मैंने जिस तरह आपको बताया कि आपने अगर इसको याद रखना है तो आपने 2-3 बातें याद रखनी है, लिवर और गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर के कॉलिक में भी इस्तेमाल होती है, गॉल ब्लैडर में अगर पथरियाँ पाई जा रही हैं तो भी चेलिडोनियम का इस्तेमाल होता है। बाइल की सिक्रीशन ज़्यादा होने की वजह से जो भी मसाइल आते हैं उनमें चेलिडोनियम इस्तेमाल होती है। जिगर की खराबियों की वजह से जो भी मसले आएंगे उनमें चेलिडोनियम इस्तेमाल होती है। अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि सुफरावी सर दर्द क्या होता है। हम लोग अमूमन जब हमारे पास मटीरिया मेडिका आता है तो हम जब खोलते हैं तो वहाँ पे यही लिखा होता है, बिलियस हेडेक, बिलियस नमोनिया, बिलियस वॉमिटिंग या बिलियस नोज़िया। अब इसको मैं थोड़ा सा आपको तफसील से बता दूँ, बिल्कुल मुख्तसरन मैं आपको बयान करूँगी कि बिलियस हेडेक होता क्या है। एक्चुअली जब हम लोग बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हैं या बहुत हैवी मील ले लेते हैं और बदहज़मी का शिकार होते हैं, और उस बदहज़मी की वजह से हमारी ग़िज़ा जब हज़म नहीं हो पाती और नतीजे के तौर पर हमें सर का दर्द शुरू होता है, तो उसको बिलियस हेडेक कहते हैं। इसी तरह जब हमारे मैदे के जो अज्ज़ा हैं वो किसी तरह हम एस्पायर कर जाते हैं, यानी अंदर ले जाते हैं, हमारी हवा की नालियों में चले जाते हैं, हमारी ब्रोंकाई में चले जाते हैं, तो उसको बिलियस नमूनिया कहते हैं। यानी उन अज्ज़ा के लंग्स के अंदर जाने की वजह से जो नमूनिया होता है उसको बिलियस नमूनिया कहते हैं। और ये बिलियस नमूनिया होता किस तरह है कि जो हमारी ब्रोंकोबिलिटी जो हमारा चैनल है उसमें फिस्चुला बन जाता है, यानी चैनल बन जाता है, एक रास्ता बन जाता है, और हमारे मैदे के जो अज्ज़ा हैं वो हमारी ब्रोंकाई में चले जाते हैं, ब्रोंकाई से वो लंग्स में जाते हैं, फिर उसकी वजह से जो नमूनिया आता है उसको बिलियस नमूनिया कहते हैं। इसी तरह जो वॉमिटिंग आती है या नोज़िया आता है वो भी बाइल की कसरत की वजह से, बदहज़मी की वजह से आता है। तो चेलिडोनियम को आपने 2-3 चीज़ों के लिए याद करना है कि मेजर लिवर रेमेडी है, राइट साइडेड मेडिसिन है, बिलियस टेम्परामेंट है इसका, और ये हर तरह के यरकान और हेपेटाइटिस में इस्तेमाल की जाती है। ये एक बेहतरीन डिटॉक्सीफाई के तौर पर इस्तेमाल होती है। ब्लड में से जो जहरीला मवाद है, हमारे ऑर्गन्स के अंदर जो जहरीला मवाद है, उसको ये साफ़ करती है। और इस दवा की जो मोडेलिटीज़ हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा अहम है वो ये कि इसका मरीज़ जो है गर्म अशिया को, गर्म ग़िज़ा को प्रेफर करता है। गर्म चीज़ें खाने से इसके मरीज़ को आराम मिलता है। तो ये है चेलिडोनियम। आपने इसको याद करना है तो बस यही 3-4 लफ्ज़ याद कर लीजिए और क्लिनिकली आप चेलिडोनियम को इस्तेमाल कर लीजिए। चेलिडोनियम का जो इस्तेमाल किया जाता है, पोटेंसी के हवाले से बताने लगी हूँ, तो वो यहाँ मदर टिंचर इस्तेमाल किया जाता है, 6 पोटेंसी इस्तेमाल की जाती है, या 30-200 जैसी आप चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं क्लिनिकली आपको बता दूं कि जब हमने डिटॉक्सीफाई करना होता है तो हम मदर टिंचर इस्तेमाल करते हैं। जब हम जरकान में या हेपेटाइटिस में इस्तेमाल करते हैं तो फिर, ये मैं अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस की बात कर रही हूँ, तो फिर 6 पोटेंसी इस्तेमाल की जाती है। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप जौन सी चाहे पोटेंसी इस्तेमाल करें, हमें गर्ज पेशेंट को शिफा देने से है। आप अगर बेहतर समझते हैं कि 30 पोटेंसी बेहतर काम करेगी तो आप 30 को इस्तेमाल कर लीजिए। आप बेहतर समझते हैं मदर टिंचर काम करेगा, आप मदर टिंचर को इस्तेमाल कर लीजिए। शुक्रिया।